नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि वैद्य। मैं आपको बताने जा रहा हूं श्वास की बीमारी के बारे में, ब्रीदिंग की बीमारी के बारे में। इसका इलाज एक ही है, जो सही इलाज है मैं आपको बताने जा रहा हूं। इससे बढ़िया इलाज आपको कहीं और मिलेगा ही नहीं। और ये जो इलाज है ये आयुर्वेदिक इलाज है और बहुत ही बढ़िया इलाज है। ये एक जो दवाई है जो श्वास खास चिंतामणि रस, ये दूधपेश्वर और बैद्यनाथ और डाबर वाली में आपको मिल जाएगी। श्वास खास चिंतामणि रस ये मतलब ब्रीदिंग के लिए, ब्रीदिंग की प्रॉब्लम के लिए और श्वास के प्रॉब्लम के लिए, अस्थमा के लिए और कफ के लिए, ब्रोंकाइटिस के लिए ये बेहतर दवाई है। अस्थमा तो आपको पता ही है, कफ के बारे में आपको पता ही है, ब्रोंकाइटिस के बारे में आपको बताऊंगा। और एलर्जी होती है, जिनको खांसी की एलर्जी होती है, जो छींक वगैरह जो एलर्जी होती है, जो फेफड़ों में से बहुत सारी जो स्मोकिंग की वजह से जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए आती है। ब्रोंकाइटिस का जो है, ब्रोंकाइटिस में दो तरह के ब्रोंकाइटिस होते हैं। एक तीव्र ब्रोंकाइटिस और दूसरा जो है दीर्घकालीन ब्रोंकाइटिस। तीव्र ब्रोंकाइटिस की बीमारी फ्लू या सर्दी जुकाम के होने के बाद डेवलप होती है। दीर्घकालीन ब्रोंकाइटिस के मरीज को सांस ब्रीथ से ज़रूरी तकलीफ़ें होती हैं और ये हर साल में बेहतर या तो और भी बिगड़ सकती है। ब्रोंकाइटिस की बीमारी उन लोगों में ज़्यादा पाई जाता है जो लोग ज़्यादातर स्मोकिंग करते हैं। वे लोग जिनकी रोग निरोधक की क्षमता कम हो ही रहती है या उनके वीकनेस से हो जाती है। फिर जिन लोगों को विषैले तत्वों के एनवायरनमेंट में जो काम करते हैं, जो फैक्ट्रियों में काम करते हैं, वो उन लोगों को श्वास की बीमारी होती है, अस्थमा की बीमारी होती है। और कुछ लोग कुछ ब्रोंकाइटिस की बीमारी बच्चों में भी तेज़ी से दिखाई दे रहा है आजकल। और इसके सिम्टम्स आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ब्रोंकाइटिस के लक्षण जो है, अगर आपको नीचे दिए गए लक्षण है तो ब्रोंकाइटिस हो सकता है। ज़्यादातर मामलों में ब्रोंकाइटिस होने पर चेस्ट के आसपास थोड़ा पेन होता है और सांस लेने में थोड़ी दिक्कत भी होती है। और ब्रोंकाइटिस में स्वेलिंग या जलन होना, खांसी होना ज़ोर ज़ोर से, कफ होना छाती में, हाफना होना, ब्रीदिंग में तकलीफ़ होना, भूख में कमी, लॉस ऑफ एपेटाइट कहते हैं, हर वक्त थकावट लगना, फीवर आना और सर्दी जुकाम होना, सीने में पेन या तड़प आदि होना। जिनको बच्चों में भी ये सिम्टम्स नज़र आते हैं और बहुत सारे यंगस्टर्स और एल्डर्स लोगों को, बूढ़े लोगों को, माताएं और बहनों को ये प्रॉब्लम दिखाई देती है। आजकल बच्चों में भी दिखाई दे रहा है। उन लोगों के लिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उन लोगों के लिए, बच्चों के लिए ये श्वास चिंतामणि रस सही है और बड़ों के लिए श्वास खास चिंतामणि रस। और आइए सबसे पहले जान लेते हैं श्वास खास चिंतामणि रस का कंपोजिशन। इसमें शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, स्वर्ण बसम, मासिक बसम, मुक्त बसम, अब्रक बसम और लौह बसम और अदरक स्वरस, मुलेठी ख्वात, बकरी का दूध और पान के रस की भावना देकर अच्छी तरह से खरल कर 125 मिलीग्राम की गोलियां बनाई जाती हैं। और सोना स्वर्ण बसम और मोती बसम जैसे पावरफुल बसमों में जड़ी बूटियों के मिश्रण से यह दवा बेहद असरदार बन जाती है। श्वास खास चिंतामणि रस के फ़ायदे आपको बताने जा रहा हूँ। जैसा कि इसका फ़ायदा अस्थमा या दमे की बीमारी और ख़ासकर खांसी, अस्थमा और कांसी के ये बेजोड़ दवा है। और त्रिदोष पर इसका प्रभाव होता है। त्रिदोष यानी वात, कफ, पित्त दोष को बैलेंस करती है। एक कहावत है कि दमादम के साथ
जाता है, पर यदि इस दवा का इस्तेमाल सही से किया जाए तो दमा ठीक हो जाएगा। श्वास का चिंतामणि रस के इस्तेमाल से अस्थमा के अलावा नई पुरानी खांसी, हुपिंग कफ या कुक्कुर खांसी और ब्रोंकाइटिस जैसे रोग दूर होते हैं। इसके इस्तेमाल से नए पुराने एलर्जी बीमारियां भी दूर होती हैं। खासकर पाचन शक्ति को ठीक करती है। खून की कमी और जॉन्डिस में भी इसके बहुत फायदे हैं। और इसके श्वास का चिंतामणि रस का डोज और इस्तेमाल करने का तरीका। श्वास का चिंतामणि को जो मतलब एल्डर्स हैं, जो यंगस्टर्स हैं, बूढ़े हैं, जो माताएं हैं, बहनों हैं, उन लोगों को दिन में 1 गोली शहद के साथ लेनी चाहिए। और दूसरी जो बच्चों के लिए श्वास चिंतामणि रस 1 गोली 2 दिन में, मतलब 1 गोली को 2 टुकड़ों में, आधा टुकड़ा हर दिन देना चाहिए। सुबह कुछ ब्रेकफास्ट के बाद बच्चों को आधा टुकड़ा शहद के साथ देना चाहिए हर दिन, 1 मास बच्चों को। और जो बड़े हैं उन लोगों को 1 गोली हर दिन लेना चाहिए। 2 गोली भी ले सकते हैं। उनकी जिनको डाइजेस्टिव सिस्टम स्ट्रांग है उनको 2 गोली लेना चाहिए, 1 दिन में 1 रात में खाना खाने के बाद। और इसके साथ आप द्राक्षारिष्ट, कनकासव और श्वास कुटार रस जैसी औषधियाँ भी ले सकते हैं। इससे बहुत अच्छा रहेगा। जो बड़े लोग हैं इसको द्राक्षारिष्ट, कनकासव और श्वास कुटार जैसा रस आपको बैद्यनाथ और डाबर में मिल जाएगी। मेरा सजेशन है आप बैद्यनाथ में ले लीजिए। बैद्यनाथ में बॉटल फॉर्म में आता है, लिक्विड फॉर्म में आता है। इसको डॉक्टर की देख रेख में लेना अच्छा रहेगा। और बहुत बढ़िया दवाई है। और आपको ये दवाई ये डाबर, बैद्यनाथ जैसी कंपनियों के यहाँ आयुर्वेदिक मेडिकल में मिल जाएगी, नहीं तो आपको ऑनलाइन में मिल जाएगा। खासकर ये दवाई बहुत बेहतर है, बहुत अच्छी है। मेरा सजेशन है आप ले लीजिए। इससे बढ़िया दवाई आपको मतलब दूसरा कोई और नहीं हो ही नहीं सकता। श्वास चिंतामणि रस जो है मतलब अस्थमा, कफ, ब्रोंकाइटिस, एलर्जियों को मतलब 1-1.5 महीने में बहुत ही तेज़ी से ठीक कर देगा। ये दवाई वैसा है। इसमें सुवर्ण भस्म है, मोती भस्म है, बहुत सारी जड़ी बूटियाँ हैं। ये सारी जड़ी बूटियाँ हैं दोस्तों। और ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हेल्थ के बारे में और जानकारी देता रहूं। थैंक यू सो मच दोस्तों। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।